Hello everyone. So today we are going to continue this chapter, Life Processes, for class 10th. And today we will discuss about the human digestive system. Okay. Human digestive system, you must have read in 7th class also. So in 7th class, we mainly focused on the structure of the human digestive system. While in the 10th class, you have to focus on the functions of the different parts of human digestive system. So let's start. So in the complex multicellular organisms, unicellular, we have seen amoeba. In complex multicellular animals, there is alimentary canal for digestion as well as for absorption. So alimentary canal is a long tube which starts at mouth and ends at anus, and in which the digestion and absorption happens. This alimentary canal in human is about 9 meter long, which starts with the mouth and ends with the anus. The alimentary canal have many secretions of digestive juices. With that, there are ducts and various glands which help in the secretion and functioning of the digestive system. Therefore, our digestive system includes both the alimentary canal here and the digestive glands together is known as digestive system. So alimentary canal is the tube which runs from mouth to anus, but digestive system is alimentary canal plus the digestive glands which do the secretion. The second thing which we have to notice, we have noticed in scientific research that herbivores, jo ghas khate hain, theek hai? The herbivores have to digest cellulose. And for digesting cellulose, they need more time. And for that, they have longer alimentary canal. Especially, their small intestine is very long. While in case of meat-eating carnivores, like tigers, they have smaller intestine because meat is easy to digest. So herbivores have long alimentary canal and carnivores have small alimentary canal. And the last point which we have to keep in mind before studying the alimentary canal and digestive system is that जिसको हम पहले डाइजेस्टिव जूसेस बोल रहे थे, अभी इस चैप्टर में आप उसको एंजाइम्स बोलोगे, बिकॉज एंजाइम्स आर केमिकल्स विच हेल्प इन द डाइजेस्टिव रिएक्शंस. आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में जितने भी रिएक्शंस हो रहे हैं, बायोकेमिकल रिएक्शंस बोलते हैं उनको, क्योंकि वो एक बायोलॉजिकल बॉडी के अंदर हो रहे हैं, बट दे आर केमिकल चेंजेस, इसलिए इस रिएक्शंस को हम बायोकेमिकल रिएक्शंस बोलते हैं. और इन सभी रिएक्शंस में कोई ना कोई एंजाइम हेल्प करता है. सो एंजाइम्स आर बायोलॉजिकल कैटलिस्ट. नाउ व्हाट आर कैटलिस्ट? कैटलिस्ट एक्चुअली रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, मतलब ना ही एंजाइम से कुछ फॉर्म होगा और ना ही एंजाइम ब्रेक होगा. एंजाइम जैसा है पूरे रिएक्शन होने के बाद वो वैसे ही रहेगा, उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, लेकिन वो हेल्प करेगा कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल फूड में कन्वर्ट करने के लिए. सो एंजाइम सिर्फ हेल्प करता है, वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता है. और बहुत सारे एंजाइम्स डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रोड्यूस होते हैं जिससे डाइजेशन कंप्लीट होता है. सो वी हैव टू स्टडी अबाउट देम ऑल्सो. सो इन डाइजेस्टिव सिस्टम देयर इज एलिमेंट्री कैनाल, देयर इज ग्लैंड्स, एंड दोज ग्लैंड्स सिक्रीट डाइजेस्टिव जूसेस व्हिच आर नोन एज एंजाइम्स. सो लेट्स प्रोसीड टू द स्ट्रक्चर ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम. सो इन फ्रंट ऑफ यू देयर इज अ डायग्राम ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम ऑफ ह्यूमंस. Let's start with the starting point, that is buccal cavity. So in buccal cavity, there is mouth, the opening,
There is teeth, there is tongue, there is salivary glands. Okay, now this buccal cavity opens into a pipe-like structure which is known as food pipe or esophagus. This esophagus runs downwards and it goes into a sac-like structure, this U-shaped sac-like structure. This you can see here. ये सी टाइप का कर्व्ड टाइप का जो स्ट्रक्चर है दिस इज नोन एज स्टमक. सो ईसोफेगस गोज टू स्टमक. नाउ दिस स्टमक यू कैन सी इट एंड्स हियर एंड इट गोज इनटू अ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर व्हिच इज गोइंग हियर एंड इज देयर प्लेस्ड हियर एज अ कॉइल. एक्चुअली दिस इज स्मॉल इंटेस्टाइन्स बिकॉज इट इज स्मॉलर इन रेडियस. ये पतली होती है इसलिए इसको स्मॉल इंटेस्टाइन बोलते हैं. और दिस इज द लॉन्गेस्ट पार्ट ऑफ आवर डाइजेस्टिव सिस्टम. दिस इज लॉन्गेस्ट पार्ट ऑफ आवर डाइजेस्टिव सिस्टम. इतना लॉन्ग होता है कि अगर हम इसको स्ट्रेट रखेंगे इट विल नॉट बी ईजी टू पैक इट अप. सो इट इज कॉइल्ड इन साइड द एलिमेंट्री कैनाल. यहाँ पर ये कॉइल फॉर्म में प्रेजेंट होता है. नेक्स्ट यू कैन सी दिस स्मॉल इंटेस्टाइन इज ऑल्सो कनेक्टेड टू अ ग्लैंड विच इज नोन एज लिवर. एंड यू नो दैट दिस इज द लार्जेस्ट ग्लैंड ऑफ आवर बॉडी एंड दिस लिवर इज कनेक्टेड टू दिस स्मॉल स्ट्रक्चर विच इज नोन एज गॉल ब्लैडर वेयर द सीक्रीशंस ऑफ लिवर आर स्टोर्ड. नेक्स्ट इज पैनक्रियाज. हियर लीफ लाइक स्ट्रक्चर. यहाँ पे आपको ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है. दिस इज पैनक्रियाज एंड ऑल दीज लिवर एंड पैनक्रियाज सिक्रीट देयर डाइजेस्टिव जूसेस इन टू इंटेस्टाइन. सो आपको यहाँ पे डक्ट लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, पाइप लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है. दिस इज डायरेक्टली कनेक्टेड टू दिस पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन जिसको डियोडनम कहते हैं. एंड डियोडनम में ही लिवर से जो सिक्रीशन होता है या पैनक्रियास से जो सिक्रीशन होता है वो आता है. लिवर से डायरेक्टली इंटेस्टाइन में सिक्रीशन नहीं होता है. लिवर फर्स्ट सिक्रीट्स द डाइजेस्टिव जूसेस एंड इट इज स्टोर्ड इन गॉल ब्लैडर एंड आफ्टर सम टाइम गॉल ब्लैडर से सिक्रीट होकर के ये जूसेस इंटेस्टाइन में जाते हैं. तो लिवर से पहले गॉल ब्लैडर में आता है देन वहां से इंटेस्टाइन में जाता है. नाउ वी आर कमिंग टू लास्ट पार्ट्स. दिस स्मॉल इंटेस्टाइन इज कनेक्टेड टू दिस लार्ज इंटेस्टाइन विच इज वेरी वाइड एंड दिस लार्ज इंटेस्टाइन इज देन कनेक्टेड टू अ स्टोरिंग प्लेस दैट इज रेक्टम एंड देन इट इज कनेक्टेड टू अ होल ओपनिंग विच इज नोन एज एनस. एंड द लास्ट बट लास्ट वन इज दिस अपेंडिक्स. दिस इज नॉट अ यूजफुल ऑर्गन फॉर अस. इट इज नोन एज वेस्टिजियल ऑर्गन जो हम आगे इवोल्यूशन चैप्टर में भी पढ़ेंगे. इसका कुछ काम अभी नहीं है बट ये अर्लियर जो हमारे पूर्वज थे जैसे एप्स एंड चिंपैंजीज वहां पर वर्क करता था बट हमारी बॉडी में इसका कोई फंक्शन नहीं है. सो आई थिंक द स्ट्रक्चर ऑफ द डाइजेस्टिव सिस्टम इज क्लियर. लेट्स प्रोसीड टू ईच पार्ट एंड देयर फंक्शन. वी विल स्टार्ट रीडिंग ईच पार्ट एंड देयर फंक्शन. द वेरी फर्स्ट पार्ट इज बकल कैविटी. इन बकल कैविटी द फूड इज टेकन बाय अस थ्रू माउथ एंड दिस प्रोसेस इज नोन एज इंजेशन. लास्ट लेक्चर से आपको याद होगा देर आर फ्यू स्टेप्स इन डाइजेशन विच आर इंजेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन एंड देन लास्टली इजेशन. एंड ऑल दीज स्टेप्स आर ऑल्सो फॉलोड इन केस ऑफ ह्यूमन बॉडी एंड डाइजेस्टिव सिस्टम. द फूड इज टेकन इन साइड फ्रॉम माउथ एंड द टीथ ब्रेक दिस फूड इन टू स्मॉलर पीसेस. सो टीथ हेल्प इन चर्निंग ऑफ द फूड. यू नो दैट ईच टाइप ऑफ टीथ हैव डिफरेंट फंक्शन लाइक बाइटिंग, टियरिंग, ग्राइंडिंग एंड चर्निंग. सो ऑल दीज थिंग्स आर डन बाई टीथ. नेक्स्ट इज द सलाइवरी ग्लैंड विच सिक्रीट सलाइवा. हमारे मुंह में जो लार बनती है उसको हम सलाइवा बोलते हैं. ये सलाइवा पानी नहीं होता है. इस सलाइवा में कुछ एंजाइम्स होते हैं विच हेल्प
टू डाइजेस्ट स्टार्च इनटू शुगर. सो ये डाइजेशन ऑफ स्टार्च में हेल्प करता है. व्हाट इज स्टार्च? स्टार्च इज अ कार्बोहाइड्रेट. सो यू कैन सी दैट डाइजेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट स्टार्ट्स इन माउथ. वो माउथ से ही स्टार्ट हो जा रहा है. सेकेंड फंक्शन ऑफ सलाइवा इज दैट वो फूड को वेट कर देता है, गीला कर देता है, सो दैट अंदर फूड पाइप में जाते समय या एलिमेंट्री कैनाल में जाते समय उसमें कोई फ्रिक्शन नहीं हो जिससे कि हमारी कैनाल को कोई नुकसान पहुंचे. सो इट वेट्स द फूड सो दैट इट कैन बी इजिली स्वैलोड एंड पास्ड ऑन टू द स्टमक. लास्टली इज द टंग विच इज द स्ट्रॉन्गेस्ट मसल ऑफ द बॉडी. इट इज मेड अप ऑफ मसल्स, नो बोन. दिस मिक्सेस द फूड विद सलाइवा एंड हेल्प्स इन द स्वालोइंग ऑफ फूड. सो इन बकल कैविटी वी हैव थ्री पार्ट्स, टीथ, सलाइवरी ग्लैंड्स, टंग, एंड ऑल दीज थ्री हैव देयर ओन फंक्शन. लेट्स गो टू द नेक्स्ट. सो द नेक्स्ट पार्ट इज द फूड पाइप और द ईसोफेगस. ईसोफेगस को ई से भी स्टार्ट करके लिखा जाता है, बट मोस्टली जिस इंग्लिश को हम फॉलो करते हैं उसमें ओ ई एस ओ पी एच ए जी यू एस लिखते हैं एंड ओ इज साइलेंट हियर. सो इट इज प्रोनाउंस्ड एज ईसोफेगस. दिस ईसोफेगस इज अ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर विच रन्स फ्रॉम आवर बकल कैविटी टू द स्टमक. इट टेक्स द फूड फ्रॉम आर बकल कैविटी टू द स्टमक. सो वेन द फूड इज स्वेलोड इट गोज फ्रॉम फूड पाइप इन टू द स्टमक. यहाँ पर कोई डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं हो रहा है. इट जस्ट पास द फूड फ्रॉम माउथ टू स्टमक. द पासिंग ऑन ऑफ द फूड फ्रॉम माउथ टू स्टमक इसमें दो चीजें हेल्प करती हैं. पहला है ग्रेविटी. ग्रेविटेशन की वजह से फूड अपने आप नीचे की तरफ आता है. एंड द सेकेंड थिंग विच हेल्प्स इज द मसल मूवमेंट. यहाँ की जो ईसोफेगस की मसल्स होती हैं वो मूवमेंट करती हैं एंड उसकी वजह से फूड मूव करता है एंड मूव करते करते वो कहाँ आ जाता है? स्टमक में आ जाता है. सो दिस पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट हर जगह होता है इन आर एलिमेंट्री कैनाल. एवरी मसल्स डू दैट एंड दे हेल्प इन मूवमेंट ऑफ फूड फ्रॉम वन पार्ट टू अनदर. लेट सी हाउ इट हैपेंस. सो यू कैन सी दैट द फूड इज मूविंग इनसाइड द कैनाल. कैन यू सी दैट द फ्रंट पार्ट इज कॉन्स्ट्रिक्टेड एंड दिस पार्ट इज रिलैक्स्ड. सो वॉट इज पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट? द कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ द वॉल्स. सो आप देख रहे हो कि कहीं पर वॉल कॉन्स्ट्रिक्ट हो रही है तो फूड आगे जा रहा है, और फिर वॉल रिलैक्स हो रही है तो फूड को अंदर ले रही है. लेट्स सी अगेन कि कैसे कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन हो रहा है. कैन यू सी? अभी ये वॉल कॉन्स्ट्रिक्ट हुई है एंड दिस कॉन्स्ट्रिक्ट एंड पासिस द फूड फॉरवर्ड, देन passes the food forward, constricts and passes the food forward. So in this way, the peristaltic movement happens, constriction and relaxation की वजह से खाना आगे की ओर push होता जाता है. The next part is stomach, which is a very important part of our digestive system. Stomach is also have also muscles in its wall, so they also churn the food. वो food को और ज्यादा smaller particles में convert कर देता है and it converts into a paste. उसको एक paste में convert कर देता है. Then stomach की जो अंदर की wall है उससे कुछ secretions भी होते हैं, जैसा जैसे enzyme. Which enzyme? Pepsin. वहां से pepsin secrete होता है. Pepsin जो है वो protein को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है. पेप्सिन एसिडिक मीडियम में ही काम कर सकता है, वो बेसिक मीडियम में काम नहीं कर सकता है. सो फॉर द फंक्शनिंग ऑफ पेप्सिन द मीडियम शुड बी एसिडिक. इसीलिए स्टमक सिक्रीट्स हाइड्रोक्लोरिक एसिड. सो स्टमक सिक्रीट्स हाइड्रोक्लोरिक एसिड विच मेक द मीडियम एसिडिक फॉर द एक्शन ऑफ पेप्सिन. एंड देर इज वन मोर फंक्शन ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड. इफ Anyhow, some bacteria entered our alimentary canal with food, it will kill those bacteria and make the food safe. So, hydrochloric acid has two functions. Then, next,
If acid is produced in stomach, it can also hurt stomach, the wall of the stomach, the cells of the stomach. So to protect the cells of the stomach, the wall of the stomach secretes a slimy liquid, एक चिपचिपा सा लिक्विड सिक्रीट करता है जिसको हम म्यूकस कहते हैं. सो म्यूकस पूरी वॉल को प्रोटेक्ट करता है एंड एसिड को अपना काम करने देता है. नेक्स्ट, व्हेन द फूड एग्जिट्स फ्रॉम द स्टमक, देयर इज वन वॉल्व लाइक स्ट्रक्चर, एक डोर टाइप का है जिसके ओपन करने से फूड पास होता है फ्रॉम स्टमक टू स्मॉल इंटेस्टाइन. लेकिन ये एक साथ नहीं होता है. द फूड इज पास्ड ऑन टू स्मॉल इंटेस्टाइन इन टू स्मॉल पीसेज एंड स्मॉल अमाउंट सो दैट प्रॉपर डाइजेशन ऑफ फूड कैन बी डन. सो इट इज कंट्रोल्ड बाई स्फिंक्टर्स. वहां पे जो वॉल्व है जो स्टॉप करने के लिए है उसको हम मसल स्फिंक्टर्स बोलते हैं. सो आई थिंक द स्टमक इज क्लियर. सो एज यू कैन सी द फूड विल गो फ्रॉम स्टमक टू स्मॉल इंटेस्टाइन. सो लेट्स सी स्मॉल इंटेस्टाइन. नाउ द स्मॉल इंटेस्टाइन इज द लॉन्गेस्ट पार्ट ऑफ आवर डाइजेस्टिव सिस्टम. हियर यू कैन सी दैट द लिवर सिक्रीट्स द सिक्रीशन इन टू गॉल ब्लडर एंड इट इज कनेक्टेड टू दिस पार्ट ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन विच इज ड्यूओडेनम. सो इन इंटेस्टाइन लिवर एंड पैनक्रिया सिक्रीट देयर डाइजेस्टिव एंजाइम्स. वो एंजाइम्स को सिक्रीट करते हैं इंटेस्टाइन में. यहाँ पे आप पैनक्रियाज देख रहे हो, उससे जो डक्ट आ रही है वो भी इंटेस्टाइन में मिल रही है, और लिवर से जो डक्ट आ रही है, गॉल ब्लैडर से जो डक्ट आ रही है वो भी इंटेस्टाइन में मिल रही है. सबसे पहले लिवर का काम देख लेते हैं. सो लिवर इज द लार्जेस्ट ग्लैंड इन द बॉडी, सबसे बड़ी ग्लैंड है एंड इट सिक्रीट बाइल जूस विच इज स्टोर्ड इन गॉल ब्लैडर. सो फर्स्ट द बाइल जूस इज प्रोड्यूस्ड बाई लिवर एंड फ्रॉम द हेपेटिक डक्ट इट गोज इन टू द गॉल ब्लैडर एंड स्टोर्ड देयर. वेन वी ईट फूड देयर द सिग्नल गोज टू द गॉल ब्लैडर एंड इट सिक्रीट्स दिस बाइल जूस इन टू द इंटेस्टाइन. नाउ वॉट इज द फंक्शन ऑफ बाइल? बाइल, द फर्स्ट फंक्शन ऑफ बाइल इज न्यूट्रलाइज द एसिड, बिकॉज अभी हमने पढ़ा दैट स्टमक प्रोड्यूसर्स एसिड एंड द मीडियम बिकम्स एसिडिक. While the digestion in intestine, all the enzymes act in alkaline medium या basic medium में काम करते हैं. So अभी acidic medium को basic बनाने के लिए bile जो है वो act करता है as a base and it makes the medium alkaline or basic. The first function is make the medium alkaline. Second function is that the fat which we eat is इन द फॉर्म ऑफ लार्ज ग्लोब्यूल्स, ऐसी बड़ी बड़ी ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में होता है. हियर यू कैन सी एंड दिस ड्रॉपलेट कैन नॉट बी डाइजेस्टेड बाय द एंजाइम्स बिकॉज इट इज वेरी लार्ज इन साइज. एंड हम जब चर्निंग करते हैं तो ये अलग हो जाता है, बट आफ्टर सम टाइम दे कम बैक टुगेदर एंड फॉर्म अ लार्ज ग्लोब्यूल अगेन. जैसे आप ऑयल में देखते हो, छोटे छोटे ऑयल के ड्रॉप्स होते हैं, अगर उनको पास लिया हो तो वो सब मिल करके एक बड़ी ड्रॉप फिर से बना लेते हैं. सो सिमिलरली दैट हैपेंस इन आवर एलिमेंट्री कैनाल. सो टू कीप देम सेपरेट, वो जो छोटी छोटी ड्रॉप्स बनी है उनको अलग अलग रखने के लिए व्हाट इज डन कि इसके चारों ओर वे फर्स्ट दिस इज ब्रोकन इन टू स्मॉल पार्टिकल्स बाय द मसल्स एंड दोज देन आफ्टर दैट At the boundary of this, the bile salts get attached. There are salts in bile juice which get attached on the surface of this fat globule. तो पूरी सरफेस को ये कवर कर लेते हैं और ये एक दूसरे को रिपल करते हैं. बाइल सॉल्ट्स एक दूसरे को रिपल करते हैं. तो जब ये एक दूसरे को रिपल करेंगे तो दिस फैट ग्लोब्यूल विल नॉट कम नियर टू दिस फैट ग्लोब्यूल एंड दे विल रिमेन सेपरेट. सो दिस प्रोसेस ऑफ मेकिंग स्मॉल टाइनी फैट ड्रॉपलेट्स विद द हेल्प ऑफ बाइल सॉल्ट्स इज नोन एज इमल्सिफिकेशन. एंड दिस इमल्सिफिकेशन हेल्प्स टू इंक्रीज द एंजाइम एक्शन, बिकॉज इतनी बड़ी फैट ग्लोब्यूल को एंजाइम डाइजेस्ट नहीं कर पाता, बट ये छोटी छोटी ड्रॉप्स को
एंजाइम्स इजिली डाइजेस्ट कर सकते हैं बिकॉज द सर्फेस एरिया ऑफ द ड्रॉप्स फैट इज इंक्रीज्ड. सो द सेकेंड फंक्शन इज इमल्सिफिकेशन एंड इट इज डन बाई बाइल जूस एंड इट इंक्रीजेज द सर्फेस एरिया फॉर एंजाइम एक्शन. देन नेक्स्ट इज पैनक्रियाज विच सिक्रीट पैनक्रियाटिक एंजाइम्स विच ब्रेक्स डाउन कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन. सो फाइनली जितना भी डाइजेशन होता है वो इंटेस्टाइन में खत्म हो जाता है. इंटेस्टाइन के बाद कोई डाइजेशन, स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद कोई डाइजेशन नहीं होता है. सारा का सारा डाइजेशन स्मॉल इंटेस्टाइन में खत्म हो जाएगा. इसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन होगा, लार्ज इंटेस्टाइन में भी एब्जॉर्प्शन होगा, नो डाइजेशन. ओके, सो इंटेस्टाइनल जूस जो है, पैनक्रियाज ने अपना सिक्रीट किया ही, लिवर ने अपना सिक्रीट किया ही, साथ में इंटेस्टाइन भी अपने एंजाइम्स सिक्रीट करता है एंड दोज एंजाइम्स एंड्स द डाइजेशन एंड इट ब्रेक्स द फूड पार्टिकल्स कंप्लीटली इनटू स्मॉलर पार्टिकल्स विच आर इजिली एब्जॉर्ब्ड बाय द वॉल्स ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन एंड इट कैन इजिली गो टू द ब्लड एंड इट कैन बी इजिली पास्ड ऑन टू द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी. लाइक इट कन्वर्ट्स द स्टार्च इनटू ग्लूकोज. इट कन्वर्ट्स द स्टार्च इनटू ग्लूकोज, फैट इनटू फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल एंड प्रोटीन इनटू अमीनो एसिड्स. एक्चुअली स्टार्च बनता इन्हीं चीजों से है, तो जब ब्रेक होगा तो वापस से वही बेसिक चीजें बन जाती हैं. नाउ ग्लूकोज कैन बी इजिली एब्जॉर्ब बाय द बॉडी, फैटी एसिड कैन बी इजिली एब्जॉर्ब बाय आवर बॉडी एंड अमीनो एसिड्स कैन बी यूज टू मेक प्रोटीन्स विच विल हेल्प इन द फॉर्मेशन ऑफ सेल्स, विच विल हेल्प इन द रिपेयर ऑफ द बॉडी, विच विल हेल्प इन द फॉर्मेशन ऑफ ब्लड. सो दे ऑल आर इजिली यूज बाय द बॉडी और असिमिलेटेड बाय द बॉडी. असिमिलेशन हम इससे पहले पढ़ चुके हैं, अभी यहाँ भी पढ़ेंगे हम. चलिए नेक्स्ट. देर आर सम लिस्ट ऑफ द सम एंजाइम्स जो कि हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में, एलिमेंट्री कैनाल में सिक्रीट होते हैं इन डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी. लेट सी दैट. फर्स्ट इज द सलाइवरी अमाइलेज विच इज सिक्रीटेड बाई द सलाइवरी ग्लैंड इन द फॉर्म ऑफ सलाइवा एंड इट डाइजेस्ट द स्टार्च इन टू माल्टोज एंड डेक्सट्रिन. ओके, दिज आर बिगर कार्बोहाइड्रेट्स एंड फाइनली इट इज ब्रोकन इन टू ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज बाय द स्मॉल इंटेस्टाइनल juice. Okay, now second is the pepsin which is secreted by stomach and it helps in the digestion of protein into peptides. Then pancreatic amylase is also there. Half of the work is done by salivary amylase, half of the work is done by pancreatic amylase, which is secreted by pancreas and goes into the small intestine. It also digests starch into maltose, dextrins, and oligosaccharides, which are bigger carbohydrate, smaller than starch but bigger than glucose. Then next is trypsin, which is secreted by pancreas. It is also a protein digesting enzyme. The pepsin is also a protein digesting enzyme. Trypsin is also a protein digesting enzyme. And chymotrypsin is also a protein digesting enzyme. But they digest different kind of protein. हम एक ही तरह का protein तो नहीं खाते हैं ना. We sometimes eat meat, जिसमें डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोटीन होता है. वी समटाइम्स ईट तुअर दाल विच हैव डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोटीन. सो अलग अलग प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए अलग अलग टाइप ऑफ एंजाइम्स का यूज किया जाता है. नाउ ट्रिप्सिन इज ऑल्सो सिक्रीटेड बाई पैनक्रियाज, काइमोट्रिप्सिन इज ऑल्सो सिक्रीटेड बाई पैनक्रियाज एंड बोथ ऑफ देम हेल्प इन डाइजेशन ऑफ प्रोटीन इन टू पेप्टाइड इन साइड द स्मॉल इंटेस्टाइन. नेक्स्ट इज लाइपेज. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंजाइम. लाइपेज ही वो एंजाइम है जो कि फैट का डाइजेशन करता है. आई विल अगेन एम्फेसाइज दैट कि बाइल जूस डाइजेशन नहीं करता है. बाइल जूस सिर्फ और सिर्फ इमल्सिफिकेशन करता है. दैट इज बड़े फैट ग्लोब्यूल को छोटे फैट ग्लोब्यूल्स में कन्वर्ट करता है, छोटी ड्रॉप्स में कन्वर्ट करता है. लेकिन उनको डाइजेस्ट करने का, उनको केमिकली ब्रेक करने का जो काम है वो कौन करता है? फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है? लाइपेज. सो लाइपेज इज द एंजाइम विच डाइजेस्ट द इमल्सिफाइड फैट. वो नॉर्मल फैट पे काम नहीं कर सकता है, वो सिर्फ और सिर्फ इमल्सिफाइड फैट पे काम कर सकता है. देन देयर आर सम एंजाइम्स न्यूक्लिएजेस जो कि पैनक्रियाटिक, अगेन पैनक्रियाटिक जूस में है, जो डीएनए को,
आरएनए को डाइजेस्ट करते हैं। हम जब भी कुछ प्लांट खा रहे हैं या एनिमल्स प्रोडक्ट ले रहे हैं, उनमें सेल्स होती हैं, सेल्स के अंदर डीएनए होता है, सो वो भी ब्रेक होगा और उससे भी हमें न्यूट्रिशन मिलेगा। सो दे गिव अस दे ब्रेक द डीएनए एंड आरएनए एंड दे गिव अस न्यूक्लियोटाइड्स। नेक्स्ट दीज आर द सिक्रीशन ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन सिक्रीशन आर नोन एज इंटेस्टाइनल जूसेस और इंटेस्टाइनल एंजाइम्स। दे सिक्रीट का देर आर मेनी इंटेस्टाइनल एंजाइम्स। दैट्स वाई आई हैव नॉट रिटन द नेम ओवर हियर, बिकॉज देर आर ग्रुप ऑफ एंजाइम्स विच डू दिस वर्क, नॉट जस्ट वन एंजाइम। इट दिस जूस कंटेन्स वराइटी ऑफ एंजाइम्स। सो ऑल द एंजाइम्स वॉट दे डू, दे कन्वर्ट ऑल द कार्बोहाइड्रेट इन टू ग्लूकोज, फ्रक्टोज एंड अदर सिंपलर कार्बोहाइड्रेट। सो दिस माल्टोज, डेक्सट्रिन ऑल ब्रेक अप इन टू ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। देन ऑल द प्रोटीन्स आर डाइजेस्टेड इन टू अमीनो एसिड। सो दिस पेप्टाइड इज कन्वर्टेड इन टू अमीनो एसिड। देन फैट इज कन्वर्टेड इन टू फैटी एसिड। इफ सम फैट रिमेन्स देयर एंड इट इज नॉट डाइजेस्टेड, इट इज डाइजेस्टेड इन टू फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल। सो ऑल द डाइजेशन एंड्स इन इंटेस्टाइन। ओके, सो दीज आर very basic information about enzymes. I think you should memorize them, at least memorize that which enzyme is secreted by which source and what is its function, what is the substance it is digesting, and finally it is converting into which substance. Okay, next is not only digestion happens in the small intestine, always the food which is digested is also absorbed in small intestine. जो भी food particles बने, जो भी amino acids बने, जो भी glucose fructose molecules बने, जो भी fatty acids and glycerols बने, finally after digestion all of them are absorbed inside the small intestine, and from small intestine wall it is given to the blood vessels. Small intestine ki jo wall hoti hai, that is folded, hum isse pehle bhi pad chuke hain, and you can clearly see over here that the wall, agar hum intestine ko cut karke dekhen, so you can see the wall is folded, you can see the folded wall, and this folded part is known as villi. Singular is villus and plural is villi, and inside that you can see this blue and red pipe tubes. They are blood capillaries which are connected to artery and vein. So what they are doing, they are taking food from digested food from intestine. So the intestine is passing the digested food through its surface to the blood vessels present in the folded intestinal wall known as the villi. These absorbed materials which go from this artery or vein to different body parts are used by the body parts for producing energy, for making cells, for reproduction, for different functions of the body, and this process is known as assimilation. So ingestion is done, digestion is done, absorption is done, and assimilation is done. Now remains egestion. So the undigested food, the remaining unwanted food, is passed on to the large intestine, to the next part of the alimentary canal. This is large intestine. The large intestine absorbs, again absorption happens, but here no food particle will be absorbed, only the salt and water will be absorbed. The most of the salts are soluble in water, so when water is absorbed, with that the salt is also absorbed, and the rest of the waste is collected in rectum. This part sara waste yahan par collect ho jata hai, and it is thrown out from the anus. एनस में एक एनल स्फिंक्टर, अगेन वर्ड आया स्फिंक्टर. तो कहीं भी अगर कंट्रोल करना है फ्लो ऑफ द फूड को तो कौन करता है? स्फिंक्टर्स. सो एनल स्फिंक्टर से द फूड गोज आउट एंड इट एग्जिट्स द
body, and this process is known as ingestion. So this is the final part of the alimentary canal and completes the process. Okay, this is test for starch saliva. So this is all about the digestive system and its function. You should make notes with the help of this PPT, this video, and remember you have to focus on the function of the alimentary canal in 10th class. So this is all about the digestion. Thank you.